आपको भाप लगेगा। हाँ चलो, भाप लगेगा। अभी देखो आराम हो जाएगा आपको, ठीक है। लग लिया बाप से। क्या लग रही है? क्यों डर क्यों लगता है? इससे कुछ होता थोड़ी है। बाप से कुछ होता है क्या? क्यों डर लगता है बाप से? पापा मुझे डांट खाएंगे। हैं? पापा डांट खाएंगे? क्यों? पापा ने बोला है बाप लगाने को। हाँ, घर जाके पापा को डांटना। अभी देखो आराम हो जाएगा आपको। ये देखो खांसी आना है इतना, ये बाप लगने से खांसी आना बंद हो जाएंगे। मैं थप्पड़ मारूंगी। किसको? तुमको। फिर मैं सुई लगा दूंगा। फिर लगा दो, सुई लगा दो। बाप नहीं लगाते, सुई लगा देते हैं। क्यों? लगा दो। बताओ, बाप लगाना है कि सुई लगाना है? हैं? बोलो क्या लगाना है? बाप लगाना है कि सुई लगाना है? नहीं। बस ऐसे रहना। उतारना नहीं। उतारना नहीं, ऐसे रहना। सुई लगा दूंगा फिर। हाँ, इसमें कुछ नहीं होता है, ऐसे रहो। देखो देखो देखो।